ये मेल पक्षी फीमेल पक्षी को पटाने के लिए बहुत कुछ करता है। दरअसल इस पक्षी का नाम है वेस्टर्न परोटिया। इनमें जो फीमेल पक्षी होती है वो 20 से 25 को रिजेक्ट करने के बाद ही अपने लिए पार्टनर चुनती है। इसीलिए मेल पक्षी सबसे पहले आसपास जगह की सफाई करता है ताकि फीमेल गंदगी देखकर रिजेक्ट ना कर दे। फिर आवाज लगाकर फीमेल को बुलाता है। उसके आने पर सिर झुकाकर सलाम करते हुए डांस करना शुरू कर देता है। ऊपर बैठी फीमेल बहुत ही ध्यान से उस डांस को देखती है और मेल की अपीयरेंस, डांस, हेल्थ और जेनेटिक फिटनेस के बेसिस पर उसे हाँ करती है और हाँ करते ही इनकी असली इश्कबाजी शुरू हो जाती है।